गर्लफ्रेंड, मेरा मोबाइल माँ के पास रहता है। बॉयफ्रेंड, अगर पकड़ी गई तो। गर्लफ्रेंड, तुम्हारा नंबर बैटरी लो नाम से सेव है। जब भी तुम्हारा फोन आता है माँ कहती है लो चार्ज कर लो। लड़का बेहोश। पंडित जी हवन करते समय एक चम्मच घी आग में डालते और एक चम्मच घी अपनी डिब्बे में डालते जा रहे थे। पास बैठे अपने एडमिन साहब चिल्लाकर बोले, घृतम चोरम घृतम चोरम। पंडित जी एडमिन साहब को चुप कराते हुए बोले, पुत्र ना कर सोरम ना कर सोरम, आधा तोरम आधा मोरम, ओम स्वाहा ओम स्वाहा ओम स्वाहा। एक बार एक बादशाह ने खुशी में सब कैदी रिहा कर दिए। उन कैदियों में बादशाह ने एक कैदी को देखा जो बहुत ही बुजुर्ग था। बादशाह, तुम कब से कैद हो? बुजुर्ग बोला, आपके अब्बा के दौर से। यह सुनकर बादशाह की आंखों में आंसू आ गए और बोला, इसको दोबारा कैद कर दो, ये अब्बा की निशानी है। दिल छू लेने वाली कहानी। पति और पत्नी घूमने निकले। टहलते समय पति एक पत्थर से टकरा गया और उसका खून बहने लगा। उसने अपनी पत्नी की तरफ देखा, इस उम्मीद में कि वो अपना दुपट्टा फाड़ेगी और उसके घाव पे बांध देगी। पत्नी ने पति की आंखों में देखा और बोली, सोचना भी मत, डिजाइनर पीस है। दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा यह न्यू चुटकुले आपको कैसे लगे। दोस्त एक लाइक तो बनता है यार। थैंक यू।